याद हो, मान लीजिए मैग्नीशियम है आपके सामने, आपने रिएक्ट करवाया किसके साथ, HCl के साथ, तो क्या बना, मैग्नीशियम क्लोराइड प्लस क्या बना भाई, हाइड्रोजन बना। पॉप साउंड के साथ जलता है, ठीक है। पॉप साउंड देखना है, डर के छोड़ना मत, ठीक है। पहला बात तो हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है, दूसरा ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक होता है। ये हमारा आया यहाँ पे क्या, HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और ये देखो ये हमारे पास, तुम्हारे पास मैग्नीशियम का स्ट्रिप, ठीक है। अभी देखो ये मैग्नीशियम स्ट्रिप डाल रहे हैं, ठीक है, ये देखो इसमें डाल दिया और जल्दी इसको कवर कर दो। वो देखो अंदर में रिएक्शन हो रहा है, ये देखो सबसे पहले अंदर में, यहां देखें आज तक ये रिएक्शन देखो, यहां पे दिख रहा है तुमको, जस्ट इसको पकड़िएगा, छोड़ मत दीजिएगा। आप नीचे देखिए इसको, गर्म है नहीं है, हाँ अब देखना जस्ट, भाई पॉप साउंड यही है, इसमें कुछ क्या मतलब और क्या सुनना है तुमको, ये क्या अलग म्यूजिक बज जाएगा, ठीक है ना। तो यही पॉप साउंड होता है।